हेलो फ्रेंड, हमारे पास जो एक गाड़ी है टाटा नेक्सॉन है, तो इसका आगे का पोर्शन काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो गया है। इस गाड़ी को हम लोग करने वाला अभी रिपेयर। तो रिपेयर करने के लिए जितना भी डैमेज पार्ट है उस पैनल को अच्छे से कटिंग करना जरूरी होता है। अच्छे से पैनल को कटेंगे उतना सही तरीके से नया पैनल इसका ऊपर सेट हो जाएगा। इस गाड़ी का जब बॉडी बनेगा ना, अगर दिमाग हिल ना जाए ना, देखना एक बार इसका बॉडी बनने दो, तब इसका पूरा वीडियो आएगा। देखना, कहीं भी चेक कर लेना, एकदम पूरा वीडियो पाई टू पाई दिखाएंगे। कहीं भी पूरा कुछ भी प्रॉब्लम डिफेक्ट नहीं आएगा। एकदम सही तरीके से पूरा 100% प्रॉपर तरीके से इस गाड़ी को हम लोग काम करेंगे।